फार्म ट्रैक 45। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक ब्रांड इन अदर न्यू वीडियो। तो अल्लाह के करम और फजल से ब्रांड न्यू वीडियो करते हैं आगाज़। दोस्तों 45 फार्म ट्रैक फॉर सेल है जनाब। जेनवन ट्रैक्टर है जनाब। गेरिसा होके बे आवाज़ इंजन मैकेनिकल 0 मीटर की तरह सुक्का पक्का ट्रैक्टर है, अच्छी कंडीशन दे विच। ते जनाब मॉडल है 8। सब तो पहले रिमां का रिव्यू करते हैं। रिम देख सकते हैं आप, साफ़ सुथरे बेदाग रिम, सूखे पक्के टायर। इसके अलावा मडगार्ड। सामान के साथ कोई चीज़ नहीं मिलनी, ना ही छत मिलेगी, ना ही बम्पर और ना ही हिच मिलनी है। ये ट्राली पे चल रहा है लेकिन सामान के साथ कोई चीज़ नहीं मिलेगी, ठीक है। डिस्क ब्रेक है, जेनवन ट्रैक्टर है टोटल। क्रैंक अपनी स्टैंडर्ड पे बेदाग है, यानी कि बाकी डिस्क ब्रेक है। तो मैं आपको पीछे से रिव्यू चेक करता हूँ। ट्यूबें एक्सेल वलैती हैं जनाब। इसके वलैती ट्रैक्टर है। क्रैंक स्टैंडर्ड पे 10 पे वलैती। सूखा पक्का ट्रैक्टर है, लीकेज वगैरह नहीं है जैसे ट्रैक्टरों में होती है ना, तो वो बिल्कुल नहीं है। बुलाग का जेनवन है। मैं आपको इसका पंप दिखाता हूँ, सिलेंडर और उस्ताद 60 हार्स पावर है, 50 पावर है, 50 HP है फार्म ट्रैक। क्योंकि हमारे इलाके में ये नहीं है ना, कम है बिल्कुल ही। तो कोई एकड़ दुक्कड़ पीस है हमारे इलाके में। तो ये चेक करें फार्म ट्रैक का लोगो। ये NH है, न्यूजीलैंड का मिक्स है यानी कि। और 3 सिलेंडर है उस्ताद। रोटरी पंप कहते हो प्लंजरी पंप? ये प्लंजरी पंप है जनाब। इंजन मैकेनिकल रुपये ट्रैक्टर है, बेदाग और बे आवाज़ ट्रैक्टर है। बाकी ना पावर ज़्यादा। हाँ जी बिल्कुल, 50 हार्स पावर है। लेकिन उस्ताद काफ़ी देर से चला रहे हैं, लेकिन उस्ताद कह रहे हैं कि 60 से ज़्यादा हार्स पावर है इसमें, ज़्यादा ज़ोर आवर ट्रैक्टर है यानी कि ना। सामान के साथ कोई चीज़ नहीं मिलनी, ना ही छत मिलनी है, ना ही बम्पर और ना ही हिच मिलनी है। ये बगैर सामान के मिलेगा पूरा ट्रैक्टर। लोकेशन है जनाब इसकी करोड़ लालिसन, तहसील करोड़ लालिसन, ज़िला लिया की तहसील करोड़ लालिसन है। डिस्क ब्रेक है, ठीक है। बाकी सूखा पक्का बेदाग ट्रैक्टर और मुनासिब प्राइस में, माकूल प्राइस में है, ठीक है। तो फुल कंडीशन कुछ इस तरह से देता है। पूरा रिव्यू भी करवाते हैं आपको इसका, आवाज़ भी आपको इस वीडियो के एंड पे आपको इसका साउंड भी सुनाएंगे और पूरे रिव्यूज कर लें। फ्यूल टैंक और ये है इसका स्टीयरिंग, ड्राइवर सीट। हाइड्रोलिक चालू है। PTO पे ना ही जब का लिया है, ना ही चेक किया है और ना ही कभी चलाया। सिर्फ ट्रॉली पे हाइड्रोलिक वगैरह ओके है, चालू है हाइड्रोलिक। तो इसका PTO का कुछ नहीं कह सकते। बाकी ये ट्रैक्टर की फुल ओवरऑल साइड की कंडीशन है। फुल लुक कुछ इस तरह से देता है ये ट्रैक्टर। फार्म ट्रैक 45 टोटल जेनवन ट्रैक्टर मिलेगा। सलेंसर तक जेनवन है इसका। टचिंग नहीं है, शो उतार कर रखी हुई थी ये वाले पल्ले, तो फिर लगाए गए हैं। तो ठीक है, मुनासिब प्राइस में, माकूल प्राइस में। इस साइड का हम देख लें। रिम साफ सुथरा बेदाग है। ये फ्रंट रिम है, यहाँ से थोड़ा टेढ़ा है लेकिन चल रहा है, ठीक है। गुटका लगा हुआ है क्योंकि दूसरी साइड वाले एक्सल का थोड़ा मसला बना हुआ है उस साइड का। तो हब का ये जो भी मसला है तो उस्ताद ने गुटका लगाया हुआ है। ये मडगार्ड है इसके। इस साइड से ये जनाब इसकी कंडीशन है बैक साइड की। लिंकें गोडे हाइड्रोलिक यानी कि चालू है। हिच नहीं मिलनी साथ, ना ही छत मिलेगी। हाइड्रोलिक टापा, डिस्क ब्रेक, वलैती क्रैंक स्टैंडर्ड पे और 10 पे, ठीक है। तो जी दोस्तों ये मॉडल है 2008 का, 2008 मॉडल है। लोकेशन ज़िला लिया तहसील करोड़ लालिसन। कीमत प्राइस जो है इसकी वो है उस्ताद कितनी डिमांड है इसकी? 9.5 लाख। 9.5 लाख रुपया।
मालिक के बकौल मालिक के और मौका पे कमी पेशी प्यार मोहब्बत हो जाएगी। 9.5 लाख रुपये डिमांड है। जिस भाई दी समझ आ जाए तो मालिक का मोबाइल नंबर स्क्रीन पर शो हो रहा है। मालिक नाल डायरेक्ट रब्ता कर लेना। लेन देन का इंशाल्लाह असीं खुद लैके दे सकते हैं। बाकी मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जिन्हें भाई चाहिए हो मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में, मालिक का मोबाइल नंबर थानू उस मोबाइल की स्क्रीन पर मिल रहा। तो रब्ता मालिक नाल भी करके आ सकते हो, मेरे नाल रब्ता करके आ जाएगा तो इंशाल्लाह असीं खरीदार करा दे सकते हैं। बाकी रुपये तो रुपये ट्रैक्टर है। तो जी दोस्तों, ये था ट्रैक्टर फार्म ट्रैक जो आज मैं आपकी खिदमत में लेके फॉर सेल आया हूँ। ये ट्रैक्टर जनाब 50 HP में है। ठीक है, फार्म ट्रैक टोटल जेन्युइन ट्रैक्टर है। मैं आपको इसका आवाज़ साउंड सुनवाता हूँ, इसके बाद आप ट्रैक्टर का पूरा रिव्यू करें। तो जी आपने साउंड सुन लिया। साउंड के साथ साथ ट्रैक्टर का पूरा इन्फॉर्मेशन भी मैंने आपको पूरी डिटेल भी दे दी है। जनाब कापी इसकी गुजरांवाला की बनी हुई है। गुजरांवाला की मेरे हिसाब से कापी है और कस्टम पे ट्रैक्टर है। ये मेड इन इंडिया है। मेड इन इंडिया, इंडिया का ट्रैक्टर है। ये कस्टम पे है। कस्टम इसका पे है। ये तकरीबन 2 से 3 साल से हमारे पास हमारे इलाका में ये ट्रैक्टर चल रहा है। सिटी करोड़ लालिसन, ज़िला लिया की तहसील करोड़ लालिसन में ये ट्रैक्टर चल रहा है 2-3 साल से। और इसको जो स्पेयर पार्ट लगता है दोस्तों, तो मैं इसको आपको बताता चलता हूँ। इसका स्पेयर पार्ट सारा फोर्ड 3610 वाला है। ठीक है, फोर्ड 3610 वाला मुकम्मल स्पेयर पार्ट इसको लगता है। फार्म ट्रैक 45 50 HP में बड़ा ट्रैक्टर, विलायती एक्सल है, विलायती क्रैंक है, A to Z आगे पीछे पूरा ट्रैक्टर जेन्युइन है। 8 मॉडल 9.5 लाख रुपए में इतना बड़ा ट्रैक्टर 50 HP में इतना जोर आवर ट्रैक्टर जेन्युइन और मकूल पैसे हैं। 9.5 लाख रुपए कोई इसकी प्राइस नहीं है। इससे भी मौका पे कमी पेशी प्यार मोहब्बत हो जाएगी जिस भाई के समझ में आ जाए। जो इस ट्रैक्टर का शौक रखते हैं, सामान के साथ कोई चीज़ नहीं मिलनी, सिर्फ और सिर्फ ट्रैक्टर मिलेगा। ना ही आपको बम्पर मिलेगी, ना ही छत मिलेगी, ना ही हिच मिलेगी। ठीक है, पेपर पूपर इसके जेन्युइन है। कस्टम पे है ट्रैक्टर। मुकम्मल इन्फॉर्मेशन के साथ आपकी वीडियो मैंने शेयर कर दी है। तो जी दोस्तों, मैं आपकी खिदमत में यह लेके आता हूँ हर किस्म के ट्रैक्टरों की फॉर सेल वीडियो। फिएट, फोर्ड, उर्सस, शिंगाई, बेलारस, IMT, ओल्ड एंड न्यू मॉडल, आउट ऑफ कंट्री और पाकिस्तानी ट्रैक्टरों की फॉर सेल वीडियो लेके आता हूँ। आउट ऑफ कंट्री से जैसे ये हमारे मुल्क पाकिस्तान से गैर मुल्क का है, इंडिया का, ये आउट ऑफ कंट्री का ट्रैक्टर, तो ये भी मैं आपकी खिदमत में फार सेल लेके आया हूँ। जैसे जॉन डियर हो गए, इसके अलावा दीवान फुटान हो गए, ये हमारे आउट ऑफ मार्केट और आउट ऑफ कंट्री के ट्रैक्टर हैं। तो इनकी कंडीशन जो है ना मैं आपकी खिदमत में लेके फार सेल आता हूँ। इसकी दोस्तों PTO का मैं कुछ नहीं कह सकता, PTO इसकी चालू है या नहीं है, क्योंकि जब से लिया है ना PTO हमने चेक नहीं की, ना ही हमने चलाई है। PTO शाफट लगी है इसको, लेकिन हमने कभी PTO चलाई नहीं है, ना ही हमें ज़रूरत पड़ी। हम सिर्फ और सिर्फ इसको ट्रॉली पे चलाते हैं। और ये ट्रैक्टर PTO का नहीं पता और हाइड्रोलिक वगैरह चालू है इसका। ठीक है, हाउसिंग का, बुलाक का जेन्युइन है, बेदाग ट्रैक्टर है। तो जी दोस्तों, ऐसी हर किस्म की ट्रैक्टरों की फॉर सेल वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो पे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लें। यही ट्रैक्टरों की फॉर सेल वीडियो फेसबुक पेज पे आती हैं। और इसके अलावा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दूसरे चैनल का लिंक आपको मिल जाएगा। वो भी ट्रैक्टरों का फॉर सेल का चैनल है, तो उस चैनल पे भी ऐसी ट्रैक्टरों की फॉर सेल वीडियो होती हैं, तो उस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बाकी मैं आपकी खिदमत में लेकर आता हूँ हर किस्म एंटीक और प्यारे प्यारे ट्रैक्टरों की फॉर सेल वीडियो ज़्यादा होने की वजह से 2-2, 3-3 ट्रैक्टरों की इकट्ठी वीडियो अपलोड करता हूँ, लेकिन मालिक के अलग-अलग होते हैं। तो इंशाल्लाह दुआ में याद रखना, मिलेंगे एक ब्रांड न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए दें मुझे इजाज़त। थैंक्स फॉर वॉचिंग। शेख व्लॉग 9662। अल्लाह हाफिज़, सपुर्द खुदा, अल्लाह हाफिज़।